जब सूरज अपनी आखिरी किरणें बिखेरता है तो यूं लगता है जैसे आसमां भी किसी अनकही बात को लफ्ज देने की कोशिश कर रहा हो। शाम के इस नरम लम्हे में रोशनी धीरे धीरे मध्यम होती है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी रोशनी जाग उठती है। वो रोशनी किसी याद की है, किसी नाम की, किसी ऐसे एहसास की जो खामोश रहकर भी बहुत कुछ कह जाता है। मैं अक्सर ढलती शाम के किनारे खड़ा ये सोचता हूँ कि दिन भर की आवाजों के बाद ये खम आखिर क्यों इतनी मानुस लगती है। शायद इसलिए कि शाम अपने साथ वो सब बातें ले आती है जिन्हें हम दिन की मसरूफियत में महसूस नहीं पाते। हर बदलता रंग जैसे दिल को छू जाता, नारंगी अफ्क सुनहरी किरणें और फिरासत नीले होते साए, ये सब मिलकर एक ऐसी कैफियत बनाते हैं जहां लफ्ज कम पड़ जाते हैं और एहसास बोलने लगते हैं। इसी वक्त मुझे तेरा ख्याल भी आस्तां से आ घेरता है, जैसे हुआ किसी दूर की खुशबू ले आए, जैसे खामोश फजा में किसी के कदमों की हल्की सी चाप सुनाई दे। तो सामने नहीं होता मगर फिर भी यूं महसूस होता है जैसे हर रंग में तेरा अक्स घला हुआ हो। डूबते सूरज की थकन में भी एक सुकून होता है, बिल्कुल वैसा ही सुकून जो तेरे ख्याल से मेरे दिल में उतरता है। शाम का हुस्न शायद इसी अधूरेपन में है, ये न मुकम्मल दिन होती है न पूरी रात, ये दोनों के दरमियां एक ऐसा पल है जहां याद ख्वाब और हकीकत एक दूसरे से मिलते हैं। कभी कभी लगता है जैसे जिंदगी भी शाम की तरह है, कुछ रोशन लम्हे, कुछ धुंधले साए, कुछ बातें कही हुई और बहुत सी उनके। जब सूरज अफ्क के पार उतर जाता है और आसमां खामोशी से रात की आगोश में चला जाता है, मेरे दिल में एक नरम सा एहसास बाकी रह जाती है। जब सूरज अपनी आखिरी किरणें बिखेरता है तो यूं लगता है जैसे आसमां भी किसी अनकही बात को लफ्ज देने की कोशिश कर रहा हो। शाम के इस नरम लम्हे में रोशनी धीरे धीरे मध्यम होती है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी रोशनी जाग उठती है। वो रोशनी किसी याद की है, किसी नाम की, किसी ऐसे एहसास की जो खामोश रहकर भी बहुत कुछ कह जाता है। मैं अक्सर ढलती शाम के किनारे खड़ा ये सोचता हूँ कि दिन भर की आवाजों के बाद ये खम आखिर क्यों इतनी मानुस लगती है। शायद इसलिए कि शाम अपने साथ वो सब बातें ले आती है जिन्हें हम दिन की मसरूफियत में महसूस नहीं पाते। हर बदलता रंग जैसे दिल को छू जाता, नारंगी अफ्क सुनहरी किरणें और फिरासत नीले होते साए, ये सब मिलकर एक ऐसी कैफियत बनाते हैं जहां लफ्ज कम पड़ जाते हैं और एहसास बोलने लगते हैं। इसी वक्त मुझे तेरा ख्याल भी आस्तां से आ घेरता है, जैसे हुआ किसी दूर की खुशबू ले आए, जैसे खामोश फजा में किसी के कदमों की हल्की सी चाप सुनाई दे। तो सामने नहीं होता मगर फिर भी यूं महसूस होता है जैसे हर रंग में तेरा अक्स घला हुआ हो। डूबते सूरज की थकन में भी एक सुकून होता है, बिल्कुल वैसा ही सुकून जो तेरे ख्याल से मेरे दिल में उतरता है। शाम का हुस्न शायद इसी अधूरेपन में है, ये न मुकम्मल दिन होती है न पूरी रात,
ये दोनों के दरमियां एक ऐसा पल है जहां यादें, ख्वाब और हकीकत एक दूसरे से मिलते हैं। कभी कभी लगता है जैसे जिंदगी भी शाम की तरह है, कुछ रोशन लम्हे, कुछ धुंधले साए, कुछ बातें कही हुई और बहुत सी उनके। जब सूरज अफ्क के पार उतर जाता है और आसमां खामोशी से रात की आगोश में चला जाता है, मेरे दिल में एक नरम सा एहसास बाकी रह जाती है। जब सूरज अपनी आखिरी किरणें बिखेरता है तो यूं लगता है जैसे आसमां भी किसी अनकही बात को लफ्ज देने की कोशिश कर रहा हो। शाम के इस नरम लम्हे में रोशनी धीरे धीरे मध्यम होती है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी रोशनी जाग उठती है। वो रोशनी किसी याद की है, किसी नाम की, किसी ऐसे एहसास की जो खामोश रहकर भी बहुत कुछ कह जाता है। मैं अक्सर ढलती शाम के किनारे खड़ा ये सोचता हूँ कि दिन भर की आवाजों के बाद ये ख़म आखिर क्यों इतनी मानुस लगती है। शायद इसलिए कि शाम अपने साथ वो सब बातें ले आती है जिन्हें हम दिन की मसरूफियत में महसूस नहीं पाते। हर बदलता रंग जैसे दिल को छू जाता, नारंगी अफ्क, सुनहरी किरणें और फिरासत, नीले होते साए, ये सब मिलकर एक ऐसी कैफियत बनाते हैं जहां लफ्ज कम पड़ जाते हैं और एहसास बोलने लगते हैं। इसी वक्त मुझे तेरा ख्याल भी आस्तां से आ घेरता है, जैसे हुआ किसी दूर की खुशबू ले आए, जैसे खामोश फजा में किसी के कदमों की हल्की सी चाप सुनाई दे। तो सामने नहीं होता मगर फिर भी यूं महसूस होता है जैसे हर रंग में तेरा अक्स घला हुआ हो। डूबते सूरज की थकन में भी एक सुकून होता है, बिल्कुल वैसा ही सुकून जो तेरे ख्याल से मेरे दिल में उतरता है। शाम का हुस्न शायद इसी अधूरेपन में है, ये न मुकम्मल दिन होती है न पूरी रात। ये दोनों के दरमियां एक ऐसा पल है जहां यादें, ख्वाब और हकीकत एक दूसरे से मिलते हैं। कभी कभी लगता है जैसे जिंदगी भी शाम की तरह है, कुछ रोशन लम्हे, कुछ धुंधले साए, कुछ बातें कही हुई और बहुत सी उनके। जब सूरज अफ्क के पार उतर जाता है और आसमां खामोशी से रात की आगोश में चला जाता है, मेरे दिल में एक नरम सा एहसास बाकी रह जाती है। जब सूरज अपनी आखिरी किरणें बिखेरता है तो यूं लगता है जैसे आसमां भी किसी अनकही बात को लफ्ज देने की कोशिश कर रहा हो। शाम के इस नरम लम्हे में रोशनी धीरे धीरे मध्यम होती है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी रोशनी जाग उठती है। वो रोशनी किसी याद की है, किसी नाम की, किसी ऐसे एहसास की जो खामोश रहकर भी बहुत कुछ कह जाता है। मैं अक्सर ढलती शाम के किनारे खड़ा ये सोचता हूँ कि दिन भर की आवाजों के बाद ये ख़म आखिर क्यों इतनी मानुस लगती है। शायद इसलिए कि शाम अपने साथ वो सब बातें ले आती है जिन्हें हम दिन की मसरूफियत में महसूस नहीं पाते। हर बदलता रंग जैसे दिल को छू जाता, नारंगी अफ्क, सुनहरी किरणें और फिरासत, नीले होते साए, ये सब मिलकर एक ऐसी कैफियत बनाते हैं जहां लफ्ज
कम पड़ जाते हैं और एहसास बोलने लगते हैं। इसी वक्त मुझे तेरा ख्याल भी आस्तां से आ घेरता है, जैसे हुआ किसी दूर की खुशबू ले आए, जैसे खामोश फजा में किसी के कदमों की हल्की सी चाप सुनाई दे। तो सामने नहीं होता मगर फिर भी यूं महसूस होता है, जैसे हर रंग में तेरा अक्स घला हुआ हो। डूबते सूरज की थकन में भी एक सुकून होता है, बिल्कुल वैसा ही सुकून जो तेरे ख्याल से मेरे दिल में उतरता है। शाम का हुस्न शायद इसी अधूरेपन में है, ये न मुकम्मल दिन होती है न पूरी रात। ये दोनों के दरमियां एक ऐसा पल है जहां यादें, ख्वाब और हकीकत एक दूसरे से मिलते हैं। कभी कभी लगता है जैसे जिंदगी भी शाम की तरह है, कुछ रोशन लम्हे, कुछ धुंधले साए, कुछ बातें कही हुई और बहुत सी उनके। जब सूरज अफ्क के पार उतर जाता है और आसमां खामोशी से रात की आगोश में चला जाता है, मेरे दिल में एक नरम सा एहसास बाकी रह जाती है। जब सूरज अपनी आखिरी किरणें बिखेरता है तो यूं लगता है जैसे आसमां भी किसी अनकही बात को लफ्ज देने की कोशिश कर रहा हो। शाम के इस नरम लम्हे में रोशनी धीरे धीरे मध्यम होती है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी रोशनी जाग उठती है। वो रोशनी किसी याद की है, किसी नाम की, किसी ऐसे एहसास की जो खामोश रहकर भी बहुत कुछ कह जाता है। मैं अक्सर ढलती शाम के किनारे खड़ा ये सोचता हूँ कि दिन भर की आवाजों के बाद ये खम आखिर क्यों इतनी मानुस लगती है। शायद इसलिए कि शाम अपने साथ वो सब बातें ले आती है जिन्हें हम दिन की मसरूफियत में महसूस नहीं पाते। हर बदलता रंग जैसे दिल को छू जाता, नारंगी अफ्क, सुनहरी किरणें और फिरासत, नीले होते साए, ये सब मिलकर एक ऐसी कैफियत बनाते हैं जहां लफ्ज कम पड़ जाते हैं और एहसास बोलने लगते हैं। इसी वक्त मुझे तेरा ख्याल भी आस्तां से आ घेरता है, जैसे हुआ किसी दूर की खुशबू ले आए, जैसे खामोश फजा में किसी के कदमों की हल्की सी चाप सुनाई दे। तो सामने नहीं होता मगर फिर भी यूं महसूस होता है, जैसे हर रंग में तेरा अक्स घला हुआ हो। डूबते सूरज की थकन में भी एक सुकून होता है, बिल्कुल वैसा ही सुकून जो तेरे ख्याल से मेरे दिल में उतरता है। शाम का हुस्न शायद इसी अधूरेपन में है, ये न मुकम्मल दिन होती है न पूरी रात। ये दोनों के दरमियां एक ऐसा पल है जहां यादें, ख्वाब और हकीकत एक दूसरे से मिलते हैं। कभी कभी लगता है जैसे जिंदगी भी शाम की तरह है, कुछ रोशन लम्हे, कुछ धुंधले साए, कुछ बातें कही हुई और बहुत सी उनके। जब सूरज अफ्क के पार उतर जाता है और आसमां खामोशी से रात की आगोश में चला जाता है, मेरे दिल में एक नरम सा एहसास बाकी रह जाती है। जब सूरज अपनी आखिरी किरणें बिखेरता है तो यूं लगता है जैसे आसमां भी किसी इन, 'इन, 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 'इन,
शाम के इस नरम लम्हे में रोशनी धीरे धीरे मध्यम होती है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी रोशनी जाग उठती है। वो रोशनी किसी याद की है, किसी नाम की, किसी ऐसे एहसास की जो खामोश रहकर भी बहुत कुछ कह जाता है। मैं अक्सर ढलती शाम के किनारे खड़ा ये सोचता हूँ कि दिन भर की आवाजों के बाद ये ख़म आखिर क्यों इतनी मानुस लगती है। शायद इसलिए कि शाम अपने साथ वो सब बातें ले आती है जिन्हें हम दिन की मसरूफियत में महसूस नहीं पाते। हर बदलता रंग जैसे दिल को छू जाता, नारंगी अफ्क सुनहरी किरणें और फिरासत नीले होते साए, ये सब मिलकर एक ऐसी कैफियत बनाते हैं जहां लफ्ज कम पड़ जाते हैं और एहसास बोलने लगते हैं। इसी वक्त मुझे तेरा ख्याल भी आस्तां से आ घेरता है, जैसे हुआ किसी दूर की खुशबू ले आए, जैसे